Hello everyone, I'm Somalia Biswas and welcome to my channel which is Milo's Home Baking. So stay tuned to watch more microwave recipes in Milo's Home Kitchen. Please like, share, subscribe and comment to my YouTube channel which is Milo's Home Baking. Thank you. स्वागत है दोस्तों आपको मेरे कुकिंग चैनल पे। आज आप लोग सीखने वाले हो माइक्रोवेव में एक झटपट से चीज़ी पास्ता, जिसके लिए चाहिए हम लोगों को हाफ कप ऑफ कोई भी टाइप का पास्ता, मैकरोनी, फ्यूसिली, कोई भी पास्ता चाहिए, सॉल्ट स्वाद अनुसार और ब्लैक पेपर 1/4 टीस्पून, ग्रेटेड चीज़ चाहिए हाफ कप चाहिए नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाटर, 1/4 कप चाहिए बॉइल्ड ठंडा किया हुआ मिल्क और एक चाहिए मग, या फिर आप टिफ़िन बॉक्स में भी बना सकते हो अगर टिफ़िन देना है तो फिर पहले स्टार्ट करने के लिए एक मग लेके उसमें मैंने लिया है हाफ कप ऑफ कोई भी टाइप का पास्ता। यहाँ पे मैंने मैकरोनी और फ्यूसिली लिया है। उसके में हम लोग डाल देंगे हाफ कप ऑफ रूम टेम्परेचर वाटर, ना गरम ना ठंडा, याद रखिए। उसके बाद वो डाल के बहुत अच्छी तरीके से पास्ता को चम्मच के सहायता से वो पास्ता को कप में मिक्स करके, माइक्रोवेव सेफ होना चाहिए वो कप, आपको याद रखना होगा। फिर माइक्रोवेव का डोर खोल के नीचे एक ट्रे रखना मत भूलना माइक्रोवेव का, वरना ये वाटर स्पिल करेगा तो फिर आपका पूरा माइक्रोवेव गंदा होगा। माइक्रोवेव के बीचों बीच में ये रख के उसको बंद करके 30 सेकेंड्स के टाइमर को 4 बार दबा के आपको 2 मिनट इसका टाइम देना होगा। 2 मिनट जब हो जाए उसके बाद स्टार्ट का बटन दबा देना। ये हो गया आपका फर्स्ट टाइम का, आप जब बॉईल करोगे उसमें। फिर जब ये 2 मिनट ख़त्म हो जाएंगे, फिर उसके बाद आप दरवाज़ा खोल के पास्ता का ये कप निकाल के आप क्या करना, आप देख सकते हो कि थोड़ा ये हल्का बॉईल हुआ है, तो इसको आपको क्या करना है, एक चम्मच के सहायता से एक स्टर करना है। तो फिर एक बार उस गर्म पानी में ही आप वो पास्ता को एक बार बस स्टर कर दीजिए या फिर थोड़ा सा मिक्स कर दीजिए। इससे क्या होगा, इवनली पास्ता कुक होगा। तो अभी उसके बाद फिर से हम लोग वो कप को ले जाके माइक्रोवेव के वो ट्रे के बीचों बीच हम लोग रख के डोर बंद करके फिर से 30 सेकंड्स को 4 बार दबा के हम लोग 2 मिनट का टाइमर लगा देंगे और माइक्रोवेव के फुल पावर में, याद रखिए, स्टार्ट का बटन दबा देंगे। फिर जब 2 मिनट ख़त्म हो जाएगा उसके बाद माइक्रोवेव खोल के आप चेक कर लेना कि पास्ता आपका कुक हो गया कि नहीं। अगर पास्ता आपका कुक हो गया है तो अभी फिर हम लोगों को आप नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स डाल सकते हो। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स में आपको अभी डालना पड़ेगा जो हम लोगों ने रखा है बचा वाला इंग्रेडिएंट्स। अभी हम लोग डाल देंगे 1/4 कप ऑफ रूम टेम्परेचर मिल्क, ना गर्म ना ज़्यादा ठंडा। वो डालने के बाद अभी हम लोग डाल देंगे सॉल्ट और पेपर हम लोग 1/4 टीस्पून पूरा डालेंगे और सॉल्ट डालेंगे हम लोग स्वाद अनुसार। जितना आपके पैलेट में हो, मतलब पैलेटेबिलिटी हो सॉल्ट का, उतना ही आप डालिए। और सॉल्ट का याद रखिए, आप इसमें चीज़ भी जा रहा है, यहाँ पे हम लोग प्रोसेस चीज़ यूज़ कर रहे हैं, आप चाहे तो चेडर चीज़ भी यूज़ कर सकते हो। वो चीज़ डाल के थोड़ा सा हल्के हाथ से इसको मिक्स करके आप क्या करना, ये पास्ता को कप को फिर से आपको माइक्रोवेव में डालना पड़ेगा, वही ब्लैक ट्रे के ऊपर डाल के। अभी ये फाइनल स्टेप में आपको क्या करना है, 3.5 मिनट, आपको 3.5 मिनट के लिए ये नॉर्मल हाई पावर में माइक्रोवेव करना है। देख सकते हो आप, मैंने 3.5 मिनट का टाइमर लगा दिया है और जब 3.5 मिनट बाद खुलेगा तभी आप देखना इस पास्ता का मैजिक। अभी आप देख सकते हो कि ये पूरा माइक्रोवेव का टाइमिंग ख़त्म हो गया और देखिए कितना टेस्टी स्वादिष्ट आपका चीज़ी पास्ता रेडी हो गया। कितने टाइम में, 2 मिनट 4, 7.5 मिनट में आपका कप वाला चीज़ी पास्ता रेडी हो गया। ये आप टिफ़िन बॉक्स में भी सेम रेसिपी बना के सर्व कर सकते हैं, चीज़ी पास्ता विद अ टोस्ट।